आज मैं आपके लिए बताने वाला हूँ कि अपने वीडियो में वॉइस इफ़ेक्ट कैसे करें जिससे कि आपकी क्रिएटिविटी और इंजॉयमेंट बढ़ती है। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर खोलना है। प्ले स्टोर खोलने के बाद आपको सर्च बार में लिखना है वीडियो वॉइस चेंजर। वीडियो वॉइस चेंजर सर्च करने के बाद सबसे फर्स्ट रो पे टिप्स पे आएगा। देखिए कुछ तरह का इंटरफेस आ गया है। वीडियो वॉइस चेंजर इफेक्ट सबसे पहले आपको इंस्टॉल करना है, जो कि मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका है। चलिए मैं इसे ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद इसका इंटरफेस कुछ इस तरह से आएगा। उसके बाद सबसे पहले हम लोग स्टार्ट प्रोसेस पे क्लिक करेंगे। फिर रिकॉर्ड मूवी, आप चाहें तो कैमरा से रिकॉर्ड कर सकते हैं या अपने गैलरी फाइल से भी निकाल सकते हैं। चलिए मैं चूज मूवी करता हूँ। चूज मूवी करने के बाद मैं गैलरी पे जाता हूँ। गैलरी पे जाने के बाद चलिए मैं यहाँ पे मेरा एक वॉइस है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे कुछ लोडिंग ले रहा है। लोडिंग लेने के बाद देखिए हमारा ये कटर है, जो आप जितना वीडियो चेंज करना सर चाहते हैं काट सकते हैं। चलिए मैं इतना काट लेता हूँ। ये लोडिंग ले रहा है। लोडिंग लेने के बाद ये हमारा इंटरफेस कुछ इस तरह से आएगा। हम देखिए पहले मैं आपको सुना देता हूँ कैसे ये होता है। देखिए ये एलियन में हो गया, ये सीरी रेडियो में हो गया, ये चिपमुक में हो गया, ये डीमोन में हो गया, और ये जो ये फीमेल में हो गया, जंपिंग जैक, रोबोट। सेव करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक करना होगा। देखिए हमारा वीडियो सेव हो चुका है, सेव हो रहा है हमारा वीडियो। देखिए सेव हो चुका है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब लाइक करना ज़रूर।